इस व्यक्ति ने ट्रेन की पटरी पे डायनेमाइट्स लगा दिया और सामने से फुल स्पीड ट्रेन आ रही थी। फिर इसके बाद जो हुआ वो मैं आपको जरूर दिखाऊंगा, लेकिन इससे पहले आपको बता दूं कि डायनेमाइट्स का इस्तेमाल हर व्यक्ति नहीं कर सकता। इसका इस्तेमाल केवल रेलवे के अधिकारी ही करते हैं और इसको पटरी पर तब लगाया जाता है जब उस पटरी पे कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा होता है। जहाँ पे काम चल रहा है उस जगह से 700 मीटर की दूरी पे डायनेमाइट्स को लगाया जाता है और जब ट्रेन इसके ऊपर चढ़ती है तो ये पटाखों की तरफ फटने लगता है, जिससे ड्राइवर समझ जाता है कि आगे खतरा है और वो ट्रेन को रोक लेता है, जिससे खतरा टल जाता है। बाकी जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब